आरव और सिया की पहली मुलाकात कॉलेज के पहले दिन हुई थी। एक सादी सी लड़की, आंखों में सपने और चेहरे पर मासूमियत। पहली ही नजर में कुछ तो था जो आरव को खींच लाया। मगर आरव उस उम्र में था जहां प्यार की बजाय करियर, दोस्ती और मस्ती की अहमियत ज्यादा लगती थी। सिया उससे हमेशा बात करती, उसका हाल पूछती, छोटी छोटी चीजों का ख्याल रखती। मगर आरव ने कभी उसे सीरियसली नहीं लिया। उसके लिए सिया सिर्फ एक अच्छी दोस्त थी, वो दोस्त जो हर बार उसकी नादानियों को मुस्कुराकर माफ कर देती थी। वक्त की चाल समय गुजरता गया। 4 साल की कॉलेज लाइफ खत्म हुई। सिया ने एक दिन कहा, आरव, क्या हम मिलते रहेंगे ना? आरव ने हंसते हुए कहा, तू कहीं जाने वाली है क्या? तुझसे तो पीछा छुड़ाना मुश्किल है। उसकी हंसी में मजाक था, मगर सिया की आंखों में आंसू थे। वो कुछ कहना चाहती थी, मगर कह नहीं सकी। शायद उसे समझ आ गया था कि आरव ने अभी तक उसकी भावनाओं को नहीं पहचाना। दूरियां। कॉलेज के बाद जिंदगी की दौड़ शुरू हुई। आरव एक मल्टीनेशनल कंपनी में लग गया और सिया अपने शहर लौट गई। बातचीत धीरे धीरे कम होती गई और फिर एक दिन हमेशा के लिए खत्म हो गई। आरव ने कभी कोशिश नहीं की सिया से फिर बात करने की। उसे लगा था कि अगर कोई जरूरी बात होगी तो सिया खुद कर लेगी। मगर वो भूल गया था कि कुछ रिश्ते आवाज नहीं देते, बस इंतजार करते हैं। सच्चाई का सामना 3 साल बाद एक दिन आरव अपने पुराने दोस्तों से मिलने गया। बातों बातों में किसी ने कहा, यार, पता है सिया की शादी हो रही है अगले हफ्ते। यह सुनकर आरव का दिल जैसे थम गया। उसे यकीन नहीं हुआ। उसका मन बेचैन हो उठा। सिया की शादी? बिना उससे कुछ कहे? उसी रात उसने सिया की इंस्टाग्राम प्रोफाइल खोली। एक तस्वीर थी जिसमें वो दुल्हन की ड्रेस में मुस्कुरा रही थी। उसके साथ एक अजनबी खड़ा था। पहली बार आरव को अपनी गलती का एहसास हुआ। उस दिन के बाद से आरव खुद को बदलता गया। उसे रातों को नींद नहीं आती थी। दफ्तर के बाद घंटों वो पुराने चैट्स पढ़ता, कॉलेज की तस्वीरें देखता और सिया की आवाज को याद करता। उसे समझ आया कि जो एहसास सिया हर दिन जताती रही, वो उसका प्यार था, जिसे वो समझ नहीं सका। अब जब सब कुछ खत्म हो गया, तब जाकर दिल ने उसकी अहमियत को समझा। वक्त बीतता रहा। सिया अब किसी और की जिंदगी थी, मगर आरव की जिंदगी में अब बस यादें थीं। वो अक्सर अपने कमरे में अकेला बैठा यही पंक्तियां दोहराता, वक्त पे मैंने उन्हें पहचाना नहीं, अब वक्त है कि उनकी सूरत भूलने नहीं देता। हर मुस्कुराहट में अब एक खालीपन था। हर हंसी के पीछे एक अधूरी चीख छुपी होती।